अक्सर लोग मुझसे ये पूछते हैं कि हमारे पेट से गुड़गुड़ की आवाज़ आती है और ये मसला हमें अक्सर जो है वो शर्मिंदगी, हमें किसी महफिल में शर्मिंदगी का बायस होता है। और इसकी क्या वजूहात हैं जिसकी वजह से ये पेट में गुड़गुड़ की आवाज़ आती है, या क्या रीज़न्स हैं और किस तरह हम इस पेट की गुड़गुड़ से निजात हासिल कर सकते हैं। तो अगर मैं आपको नॉर्मल बताना चाहूँ तो पेट की गुड़गुड़ बेसिकली जब आपके स्टमक में जो आपकी पेरिस्टाल्सिस मूवमेंट है उसकी वजह से होती है। और जो लोग बहुत ज़्यादा एम्प्टी स्टमक रहते हैं या खाली पेट ज़्यादा देर के लिए रहते हैं, उनके साथ ये वाला मसला ज़्यादा होता है। जब आप गलत तरीके से खाते हैं और जो आप खाते हैं वो मुनासिब मिकदार में नहीं है, या आप पानी की मिकदार प्रॉपर नहीं लेते, तो उसके साथ आपको ये प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। पेट की गुड़गुड़ को ख़त्म करने के लिए कुछ रेमेडीज़ जो हैं वो मैं आपसे भी शेयर करती हूँ, लेकिन पेट के अंदर ये होने वाली गुड़गुड़ जो है वो बेसिकली आपके स्टमक के अंदर होने वाली पेरिस्टाल्सिस मूवमेंट की वजह से है। ओरिजिनली अल्लाह ताला ने निज़ाम बनाया है जिसकी वजह से ये पेट की गुड़गुड़ होती है, लेकिन ये आपको जो बहुत ज़्यादा आवाज़ों वाली गुड़गुड़ है सिर्फ उन लोगों की होती है जो कि अपने खानों में बहुत ज़्यादा गैप्स देते हैं। इसलिए हमेशा कोशिश करें कि फ्रीक्वेंट मील्स दिन में 6 दफ़ा खाएं, 8 दफ़ा खाएं, लेकिन थोड़ा थोड़ा खाएं और अपने मैदे को कभी भी खाली ना रखें। दूसरे नंबर पे जो चीज़ आप करेंगे वो ये है कि पेट की गुड़गुड़ से निजात पाने के लिए आप थोड़ा सा पहाड़ी पुदीना और अजवाइन और थोड़ा सा अनारदाना, ये बराबर मिकदार में इसका पाउडर बना के अपने पास रख लें, और आपने निहार मुंह इसका 1 चम्मच जो है वो नीम गर्म पानी के साथ इस्तेमाल कर लेना है। तो ये आपकी पेरिस्टाल्सिस मूवमेंट को एनहांस करेगा और आपकी पेट की गुड़गुड़ जो है या जो पेट से आने वाली आवाज़ें हैं वो ख़त्म कर देगा। इससे आपका निज़ाम बेहतर भी हो जाएगा और आपकी सेहत जो है वो भी बेहतरी की तरफ जाना शुरू हो जाएगी। इसके अलावा पेट की गुड़गुड़ की एक मेन वजह पेट में होने वाली या जमा होने वाली गैस है। आपके पेट में होने वाली गैस जो है वो क्यों बनती है या क्या प्रोसीजर है जिस वजह से आपके पेट में गैस बनती है, वो क्या होता है कि आपके जिस्म में या आपकी आंतों में प्रोबायोटिक मौजूद हैं। वो प्रोबायोटिक बैक्टीरिया जो है वो आपके जो फाइबर आपने डाइटरी फाइबर खाया होता है उसको और फैटी एसिड्स को खा के गैस प्रोड्यूस करती है और आपके मुदाफ़ियाती निज़ाम को बेहतर बनाती है। तो कुदरती तौर पे जब ये प्रोसेस बिल्कुल ठीक चल रहा होता है तो एक नॉर्मल आपकी गैस जो है वो प्रोड्यूस होके ख़त्म हो जाती है, लेकिन जब आपका गट बैक्टीरिया एक्टिव नहीं है या उसको खाने के लिए फैटी एसिड्स और फाइबर की मिकदार प्रॉपर नहीं बनती तो उसकी वजह से गैस और ब्लॉटिंग का मसला होता है। जब वो गैस खारिज नहीं होती तो वो गैस जो है वो पेट में पेरिस्टाल्सिस मूवमेंट को इफ़ेक्ट करती है, आपको कॉन्स्टिपेशन, डायरिया और बहुत सारे मैदे के अमराज होना शुरू हो जाते हैं। इस वजह से ये मेन मसला होता है जो आपके पेट में गुड़गुड़ का होता है। जो लोग इस मसले से निजात हासिल करना चाहते हैं वो फ्रीक्वेंट मील्स खाएंगे, थोड़ा थोड़ा सारा दिन लेते रहेंगे। दूसरे नंबर पे आपको मैंने एक नुस्खा बताया है, एक रेमेडी बताई है जो कि पहाड़ी पुदीना, अनारदाना और अजवाइन का है, वो इस्तेमाल करेंगे और अपने खाने में फाइबर की मिकदार को बढ़ाएंगे ताकि आपके गट को अच्छा बैक्टीरिया मिले, अच्छा फाइबर मिले, आपका मुदाफ़ियाती निज़ाम भी सही हो और ये जो गैस फॉर्मिंग फूड्स हैं इनसे थोड़ा सा परहेज़ करें। शुक्रिया।